इस वीडियो में CBSE क्लास 8 इंग्लिश लिटरेचर टेक्स्ट बुक हनी ड्यू की पोम ऑन द ग्रास हॉपर एंड क्रिकेट बाय जॉन कीट्स को हिंदी में समझाया जाएगा। यह कोई कथात्मक कविता नहीं है। टिड्डा तेज गर्मी के मौसम का प्रतीक है। झिंगुर बड़ी सर्द शीत ऋतु का प्रतीक है। हर कवि को बसंत और सुंदर मौसम में बड़ा सौंदर्य दिखता है और कविता भी दिखती है। कीट्स अलग है, उसे प्रकृति हर मौसम में सुंदर लगती है और इसमें गर्म, ग्रीष्म और सर्द शीत भी शामिल हैं। फर्स्ट स्टेंजा, पहला काव्यांश। The poetry of earth is never dead when all the birds are faint with the hot sun and hide in cooling trees. A voice will run from hedge to hedge about the new moon met. Word meanings now. Faint means बेहोश, hide छिपना, hedge पौधों की बाड़, न्यू मून जहाँ घास अभी अभी कटी हो, मेडो चारागाह। अब इस काव्यांश का हिंदी में अनुवाद। पृथ्वी पर कविता चलती ही रहती है। ग्रीष्म के गर्म दिन में पक्षी पेड़ों की ठंडी छाया में छिप जाते और चुप हो जाते हैं, पर पृथ्वी की कविता अथवा संगीत जारी रहता है। ताज़ा कटे चारागाह में तब एक टिड्डे की आवाज़ आती है जो किसी ताजे घास कटे मैदान में पौधों की एक बाड़ से दूसरी बाड़ में दौड़ता रहता है। सेकेंड स्टेंजा, दूसरा काव्यांश। That is the grasshoppers. He takes the lead in summer luxury. He has never done with his delights, for when tired out with fun, he rests at ease beneath some pleasant weed. Word notes. Takes the lead means सबसे आगे होना किसी समूह में। In summer luxury means गर्मी का आनंद लेने में। Done का यहाँ मतलब है समाप्त। Delights का मतलब है मजा। Weed जंगली पौधा। अब अनुवाद सुनिए हिंदी में। यह आवाज़ टिड्डे की है, जो कि पहले काव्यांश में आवाज़ बताई गई है आती है। यह आवाज़ टिड्डे की है। ग्रीष्म ऋतु का आनंद लेने वाले प्राणियों में वह सबसे आगे है। वह अपनी आनंद यात्रा से कभी थकता नहीं है, क्योंकि जब वह मज़ा करते हुए थक जाता है तब किसी जंगली पौधे के नीचे आराम से बैठ जाता है। थर्ड स्टेंजा, तीसरा काव्यांश। The poetry of earth is ceasing never on a lone winter evening when the frost has wrought a silence. From the stone there shrills the cricket's song in warmth increasing ever. Word notes. Ceasing means समाप्त होना। Lone एकाकी, frost बर्फ, wrought गढ़ा, shrills चीखता है, cricket झिंगुर। अब इस काव्यांश का हिंदी में अनुवाद। पृथ्वी का संगीत बिना रुके चलता ही रहता है। शीत ऋतु की बर्फीली शाम एकाकी और नीरव लगती है। अचानक पत्थरों से उठती एक तेज आवाज़ कानों में आती है। यह झिंगुर की आवाज़ है। गर्मी की तेजी के साथ इस आवाज़ का तीखापन भी बढ़ जाता है। फोर्थ स्टेंजा, चौथा काव्यांश। And seems to one in drowsiness half lost, the grasshoppers among some grassy hills. Word notes. One कोई व्यक्ति, drowsiness ऊँघता हुआ, half lost अर्ध निंद्रा। इस काव्यांश का अब हिंदी में अनुवाद। किसी उनिंदे व्यक्ति को झिंगुर की तेज आवाज़ किन्हीं हरी भरी पहाड़ियों से आती हुई टिड्डे की तेज भिनभिनाहट का आभास दे सकती है।